अनबॉक्सिंग करते हैं ग्रेट नाइस कंपनी का ब्लूटूथ स्पीकर। ये एक चाइनीज कंपनी है। आपको ये स्पीकर लुलु शॉपिंग मॉल से मिल जाएगा सऊदी अरेबिया में। इसकी जो प्राइस है वो 30 रियल है। 30 रियल का हिसाब से हो गया इंडिया का 600 रुपये। आप इसमें ब्लूटूथ कनेक्ट करके सॉन्ग सुन सकते हैं, यूएसबी कनेक्ट कर सकते हैं, माइक्रो एसडी कार्ड डाल सकते हैं। आपको इसमें रेडियो भी मिल जाता है। तो जल्दी से हम इसे अनबॉक्सिंग करेंगे। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ऐसी वीडियो आपको मिलती रहेगी। सबसे पहले बॉक्स देख लीजिए। कंपनी का नाम है ग्रेट नाइस। 3 इंच का हमारा स्पीकर है। स्पीकर का डिजाइन देख लीजिए, ये टाइप का हमारा स्पीकर है। आपको इसमें लाइट भी मिल जाता है, डिजाइन लाइट, और वायरलेस टेक्नोलॉजी है। ब्लूटूथ कनेक्ट कर सकते हैं, यूएसबी कनेक्ट कर सकते हैं। तो यूएसबी में जो सॉन्ग है आप स्पीकर में बजा सकते हैं। रिचार्जेबल बैटरी मिल जाता है। कितना एमएच का बैटरी है वो कंपनी ने मेंशन किया नहीं है बॉक्स में। माइक्रो एसडी कार्ड आप डाल सकते हैं। एफएम रेडियो आपको मिल जाता है। तो यहाँ पे है उसका मॉडल नंबर GTS1557। ये टाइप का हमारा, ये डिजाइन का हमारा ब्लूटूथ स्पीकर है। 4 बटन आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। 3 इंच का ब्लूटूथ स्पीकर है। बॉक्स को ये साइड से देखिए, यहाँ पे उसकी डिटेल दी गई है। माइक्रो एसबी चार्जिंग पॉइंट मिल जाता है। आप मोबाइल का चार्जर से भी चार्जिंग कर सकते हैं, पावर बैंक से भी चार्जिंग कर सकते हैं। चार्जिंग के लिए इसे 4 घंटा चाहिए। यूएसबी कनेक्ट करके आप सॉन्ग सुन सकते हैं। एसडी कार्ड डाल के आप सॉन्ग सुन सकते हैं। ऑन ऑफ का एक बटन मिल जाता है और 4 बटन मिल जाता है। एक बटन है मोड का, दूसरा जो बटन है नेक्स्ट सॉन्ग का बटन है, उसे आप लॉन्ग प्रेस करोगे तो वॉल्यूम प्लस हो जाएगा। प्रीवियस सॉन्ग का एक बटन मिल जाता है, उसे लॉन्ग प्रेस करोगे वॉल्यूम माइनस हो जाएगा। एक बटन मिल जाता है प्ले पुश का। तो अभी बॉक्स को हम ओपन करते हैं। तो ये है हमारा ब्लूटूथ स्पीकर। बॉक्स में एक चार्जिंग केबल है, इसे बाहर निकालते हैं। तो केबल का जो क्वालिटी है वो ठीक ठाक क्वालिटी है, उतना अच्छा खासा क्वालिटी नहीं है। माइक्रो यूएसबी केबल है चार्जिंग के लिए। और बॉक्स में कुछ नहीं, बॉक्स को साइड में रखते हैं। ये है ब्लूटूथ स्पीकर। तो स्पीकर का डिजाइन देखिए, इसमें आपको 2 स्पीकर मिल जाएंगे 3 इंच के। यहाँ पे कंपनी का लोगो है, मॉडल नंबर है, 4 बटन है, मोड का बटन है, नेक्स्ट का बटन है। नेक्स्ट का बटन आप लॉन्ग प्रेस करोगे तो वॉल्यूम प्लस हो जाएगा। प्रीव्यू सॉन्ग का बटन है, तो आप एक बार दबाओगे तो सॉन्ग प्रीव्यूस हो जाएगा। लॉन्ग प्रेस करोगे तो वॉल्यूम माइनस हो जाएगा। प्ले पुश का बटन है। नीचे के साइड पे देखिए, तो यहाँ पे काउसन है। बैक साइड पे देखिए, यहाँ पे आपको कैरी करने के लिए एक हैंडल जैसा भी दिया गया है। और ऊपर में आपको ऑन ऑफ का एक बटन मिल जाता है। माइक्रो एसडी कार्ड डाल सकते हैं, यूएसबी कनेक्ट कर सकते हैं, और चार्जिंग के लिए आपको माइक्रो यूएसबी पॉइंट दिया गया है। तो नीचे की साइड पे देखते हैं इसका काउसन। तो कीप अवे फ्रॉम हीट, जहाँ पे गर्म चीज है, मतलब गैस स्टोव है और कुछ गर्म है चीज, तो वहाँ पे आप इसे नहीं रख सकते हैं। फायर वाला जगह पे भी नहीं रख सकते हैं। डोंट पुट अंडर स्ट्रॉन्ग सनलाइट, तो सनलाइट में भी आप स्पीकर को नहीं रख सकते हैं, डायरेक्ट सनलाइट में। प्लीज यूज कंफर्म सेफ, बेटर चार्ज, डू नॉट चार्ज वाइल यूजिंग। तो जब भी आप इसे यूज कर रहे हैं, मतलब इसमें आप गाना सुन रहे हैं, तो वो टाइम पे चार्ज में नहीं लगाए। स्पीकर का डायमेंशन चेक करते हैं, उसका हाइट चेक करते हैं, डायमीटर चेक करते हैं। इसका जो हाइट है वो 9 इंच है, 23 सेंटीमीटर, 230 mm। और उसका जो डायमीटर है वो 4 इंच है, 10 सेंटीमीटर, 100 mm। अंदर जो स्पीकर है उसका डाया है 3 इंच। अभी स्पीकर को ऑन करते हैं। तो यहाँ पे ऑन ऑफ का बटन है। तो स्पीकर ऑन हो गया, और देखिए अंदर लाइटिंग भी है। जैसे ही आप रूम में अंधेरा करोगे तब ये लाइटिंग आपको बहुत ही अच्छा लगने वाली है। तो अभी मैं आपको स्पीकर को मोबाइल से कनेक्ट करता हूँ और नॉन कॉपीराइट म्यूजिक में आपको सुनाता हूँ। देखते हैं इसका साउंड का क्वालिटी कैसा है। स्पीकर को मोबाइल से कनेक्ट करते हैं, मोबाइल में ब्लूटूथ ऑन कर देते हैं। यहाँ पे आ गया VB3480। कनेक्ट करते हैं, अलाउ और पेयर। स्पीकर अभी मोबाइल से कनेक्ट हो गया। अभी मैं आपको नॉन कॉपीराइट म्यूजिक
सुनाता हूँ, देखते हैं साउंड का क्वालिटी कैसा आता है। साउंड हम बोया माइक से सुनेंगे। तो अभी मैं पहला सॉन्ग ऑन करता हूँ। I get this feeling, I wanna run away, hit the highway and never look back. I wanna watch you fade away in the rearview mirror. Won't get lost 'cause I've been really off track. Lately been running, don't know if you're going anywhere. वीडियो में आपने देखा ग्रेटनेस कंपनी का ब्लूटूथ स्पीकर का रिव्यू। आपको इसमें रेडियो भी मिल जाता है, मैं रेडियो ऑन करके दिखाता हूँ। तो ये जो मोड का बटन है, इसे सिंगल प्रेस करना पड़ेगा। तो सिंगल प्रेस करने से रेडियो ऑन हो जाएगा। जब रेडियो ऑफ करना चाहते हैं तो आप दोबारा प्रेस कीजिए, रेडियो ऑफ हो जाएगा। तो बात करते हैं इसका साउंड का क्वालिटी की। तो आप सोनी और JBL का स्पीकर का जो आउटपुट है साउंड का, वैसा उम्मीद आप ये स्पीकर से नहीं रख सकते हैं। अगर ये स्पीकर JBL का होता तो इसकी जो प्राइस है वो 10,000 रुपये होती इंडिया में, लेकिन इसके प्राइस है 600 रुपये। तो ये चाइनीज कंपनी है और इसका साउंड का भी क्वालिटी अच्छा नहीं है, बास का भी क्वालिटी अच्छा नहीं है। तो अगर आप इसे लेना चाहते हैं, तो अगर मेरी राय सुने तो मैं इसे मना करता हूँ लेने के लिए। आप इसे नहीं ले। हाँ, आपका बजट अगर नहीं है उतना ज़्यादा पैसा खर्चा करने का, 10,000 का स्पीकर लेने का, तो आप ये स्पीकर ले सकते हैं। लेकिन आपको इसमें ना साउंड मिलने वाला है, ना बास का क्वालिटी मिलने वाला है, कुछ भी आपको इसमें क्वालिटी मिलने वाला नहीं है। बॉडी क्वालिटी भी उतना ठीक-ठाक है, उतना अच्छा खासा नहीं है। लेकिन जब भी आप इसे खरीद लेते हैं तो आपका मर्जी, आप इसे खरीदना चाहते हैं तो खरीद सकते हैं। 500 से 600 रुपये में आपको ये ऑनलाइन भी मिल जाएगा, ऑफलाइन भी मिल जाएगा ऐसे वाले स्पीकर। तो आपका मर्जी, आप खरीदना चाहते हैं तो खरीद सकते हैं। लेकिन अगर मेरी बात माने तो आप ऐसे स्पीकर नहीं खरीदे, थोड़े से और ज़्यादा पैसे डालें, थोड़े से नहीं बहुत सारे और ज़्यादा पैसा डालने पड़ेगा। ऐसे वाले स्पीकर में आपको अगर अच्छा क्वालिटी चाहिए, अच्छा आउटपुट चाहिए, तो आप JBL का खरीदिए, सोनी का खरीदिए, पैनासोनिक का खरीदिए, फिलिप्स का खरीदिए, तो ही आपको अच्छा अच्छा साउंड का आउटपुट आपको मिलेगा। तो दोस्तों अभी वीडियो को एंड करने का समय आ गया, वीडियो को एंड करते हैं। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं कोई अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।